अंधेरी चल रही है बहुत ज़्यादा। मैं पता नहीं ये बंद कैसे है। ये उसका नीचे कवर उतर गया, मेरी बाइक का कवर उतर गया है। अभी मैं अपनी बाइक का कवर ये बाइक का कवर ऊपर चढ़ा दिया है मैंने। अभी मैं आपको दिखाता हूँ अंधेरी की वजह से ये जो है ना घट्टा मिट्टी कितना हो गया है। बहुत ज़्यादा घट्टा मिट्टी हो गया है। ये अम्बलतास का जो पौधा है ना, ये जो अम्बलतास का दरख्त है ना, ये तो बहुत ही खूबसूरत लगता है जब इसके ऊपर तेज़ धूप पड़ती है और सुबह सुबह ये बहुत खूबसूरत लगता है। यहाँ पे ज़्यादातर अम्बलतास के लगे हुए दरख्त हैं। ये पुरानी अम्बलतास भी साथ में खड़ी हुई है जो अभी तक नीचे नहीं उतारी गई, और इसके फूल बहुत ही अच्छे लगते हैं। दरख्त भी ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये देखो अंधेरी सारी अम्बलतास नीचे गिर गई है, फूल भी गिर गए हैं। तो गाइस ये था हमारा छोटा सा आज का व्लॉग, और जा रहा हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए, और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग।